जनाबे आमिना सुनती थी आवाज़ आती थी मुबारक वो शहर पे सरा तशरीफ ले आए मुबारक वो शहर पे सरा तशरीफ ले आए मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए मौला सल्ली व सल्लिम दाइमन अबद आला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबद आला हबीबिका खैर खल्क़ि मुहम्मद सय्यदुल कौनैन व तक़वालैन सुभान अल्लाह मुहम्मद सय्यदुल कौनैन व तक़वालैन वल फरीक़ैन मिन उर्बिन व अजमी वो मोहम्मद फ़ख्र आलम बादशाह सदा सरवर कौनैन सुल्तान अरब शाह अजम एक दिन शाहे उम्मम तुमने देखा है जहाँ बतलाओ तो कैसे हम अर्ज़ की जिब्रील ने शायद ये बहुत रब आपका की कसम मौला सल्ली व सल्लिम दाइमन अबद आला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम मौला सल्ली व सल्लिम दाइमन अबद आला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम आप हैं यहीं पर कहीं चले गए हैं यहीं पर अब कलाम यहाँ से मैं सुभान अल्लाह आप सभी के हवाले से तो मैं उसूल बरकत के लिए मैंने पढ़ दिया अब पढ़ता हूँ समाज में गाँव के साथ देखें कलाम पढ़ता हूँ आपके हवाले सुने ये जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है सुभान अल्लाह सबको साथ देना होगा सबको साथ देना होगा सुने ये जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है ये जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है फिर तो से परी जिसके वसीले से बनी है फिर तो से परी जिसके वसीले से बनी है वो हाशिमी मक्की मदनी अरबी है वो मेरा नबी है
वो मेरा नबी मेरा नबी। आप हेलो एक मिनट सबका नबी है, सबका नबी है, हमारा नबी है। जरा हाथ उठा के एक बार पढ़िए मेरे साथ। वो मेरा नबी मेरा नबी है क्या? वो मेरा नबी मेरा नबी। और तेज से याद आवाज आनी चाहिए। वो मेरा नबी मेरा नबी है। ओ मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। यहाँ से शेर सुनता हूँ, समाप्त करें, सुने। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। अहमद है मोहम्मद है वो खत्म रसूल है। क्या बात है, बहुत अच्छे। अहमद है मोहम्मद है वो खत्म रसूल है। मखदूम मुरादी है वही वाली पुल है। मखदूम मुरादी है वही वाली पुल है। उस पर मेरा नबी मेरा नबी है। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। यासीन मुज़म्मिल हो मुदस्सिर तू ताहा। क्या बात है, बहुत अच्छे। रब ने अपने महबूब को कहीं नाम लेकर नहीं पुकारा, कहीं यासीन कहा, कहीं मुज़म्मिल कहा, कहीं ताहा कहा। यासीन मुज़म्मिल हो मुदस्सिर तू ताहा। यूं तो ईसा भी है, मूसा भी है, यूसुफ भी है, पर यासीन मुज़म्मिल है मुदस्सिर तू ताहा। क्या क्या नए अल्काब से मौला ने पुकारा। क्या क्या नए अल्काब से मौला ने पुकारा। क्या शान है, क्या बात है, बहुत अच्छे। क्या शान है उसकी जो नबी है। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। वो मेरा नबी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हौसला, जिक्र शहीद आदम, जिक्र शहीद आदम। हैदाने इमाम हुसैन, हैदाने इमाम हुसैन, मसलकाने हज़रत, हैदाने साकी, हैदाने साकी। नारे हैदरी। क्या बात है, बहुत। वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। अब यहाँ से मैं तस्लीम भाई की फरमाइश पर समाप्त